तो हाय एवरीवन, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अगर आप वीडियो बनाते हो, लॉन्ग शॉर्ट्स कोई भी वीडियो बनाते हो, अगर आप खुद की वीडियो बनाते हो, कॉमेडी कॉमेडी, तो दोस्तों आप अलग अलग इफेक्ट्स कहाँ से लो। ठीक है दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ कि अलग अलग साउंड इफेक्ट्स यहाँ से लो, सही तरीका है, मैं सही जवाब बताऊँ। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों मेरी एक रिक्वेस्ट है। अगर आप अभी तक आपने वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आपने वीडियो का लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कीजिए जाइएगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ कौन सी एप्लीकेशन है। तो सिंपल सा दोस्तों, अब क्या करना है आपको, सबसे पहले मैं जानूंगा गूगल में। गूगल में जाने के बाद में दोस्तों हर एक चीज़ गूगल में मिल जाएगी दोस्तों। गूगल में जाने के बाद में दोस्तों अब आपको लिखना है बाय। हम इतना ही लिखोगे दोस्तों, ये ऑप्शन आ जाएगा बाय माई मार्क्स। ठीक है दोस्तों, सिंपल सा आपको करना है, इस पे क्लिक करना है। मैंने क्लिक कर लिया। पहली वेबसाइट पे क्लिक करना है, ध्यान से देख लीजिएगा दोस्तों। फिर बाद में मैंने कहना कि ये प्रॉब्लम आ चुकी है। ठीक है दोस्तों, अब सुनो ध्यान से। और भी अलग अलग है दोस्तों। अब आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा। अब आपको कोई सी भी थोड़ा सा बेक हो गया मेरा फोन। आपको कोई सी भी वीडियो या फिर वीडियो बनाओगे, आप कैसे ऐड कर सकते हो, कैसे डाउनलोड कर सकते हो दोस्तों। सिंपल सी बात है दोस्तों, यहाँ पे फा फा ऑप्शन दिखेगा आपको, मतलब लाल बटन दिख रहा है, उसके नीचे ही लिखा होगा, सिंपल इस पे क्लिक करना है। इतना क्लिक करने के बाद में दोस्तों, मान लीजिए मुझे अच्छा लग रहा है फा वाला, तो मैं सिंपल से इसको यहाँ पे डाउनलोड MP3 का, इसको डाउनलोड करूंगा MP3। ठीक है दोस्तों, ये डाउनलोड होगा 1 या 2 मिनट में, डाउनलोड हो चुका है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, अब इसको बैक करना है। अब आपके फोन में लगाओगे कैसे, आप कोई सी भी वीडियो बनाओगे तो सिंपल है दोस्तों, हम जाएंगे इन शॉर्ट में। आपके पास कोई सा भी एप्लीकेशन हो चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं वाली बात नहीं है दोस्तों। न्यू पे क्लिक करना है। न्यू पे क्लिक करने के बाद दोस्तों, अब इस वीडियो को थोड़ा सा बैक कर देता हूँ। मान लीजिए इस वीडियो को मैं लगाऊंगा, कॉमेडी वीडियो मान लो, चलो अभी मेरे पास ये कॉमेडी वीडियो है। तो सिंपल सा आपको कुछ भी नहीं करना है, थोड़ा सा टाइम लगेगा, आप ऑडियो पे क्लिक करना है। ऑडियो पे क्लिक करने के बाद दोस्तों, यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा माई म्यूजिक, सिंपल इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों ये दोस्तों देख सकते हो, ये आ चुका है। अब आपका जहाँ फनी मीम्स होगा ना, वहाँ पे अलग अलग टाइप में एड्स का देखना दोस्तों। तो दोस्तों आपकी फनी वीडियो के लिए बता रहा हूँ। तो दोस्तों इस तरह आप राइट पे क्लिक करना दोस्तों, आराम से सीख जाओगे दोस्तों। दोस्तों वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया मेरी वीडियो को यहाँ तक वॉच करने के लिए। लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा प्लीज दोस्तों, प्लीज। जय हिंद, जय भारत।